नमस्कार। आज मु आपनको मोबाइल रो स्पीकर रिलेटेड गोटी सेटिंग आउ गोटी ट्रिक बतेबी। जदि आपनका मोबाइल रो स्पीकर रो साउंड कमी जाइछि या फिर मोबाइल पुराना है कि स्पीकर आउ लाउड सुना जाउ नहीं, जदि आपनका मोबाइल रो स्पीकर साउंड कमी जाइछि या फिर मोबाइल पुराना है कि स्पीकर आउ लाउड सुना जाउ नहीं, आज मु आपनको दीटी ट्रिक बतेबी जेउथिरे आपनका मोबाइल रो स्पीकर रो साउंड बूस्ट हे जिवो आउ स्पीकर टी पूर्व भली सुना जिवो। ता पूर्व मोर आपण मानक गोटे छोटिया रिक्वेस्ट, वीडियो को लाइक करिवे एवं चैनल को सब्सक्राइब निहाती करिवे और पाखरे थिबा बेल आइकन को टिपि ऑल रे सेट करबा को जमारो भूलिबे नाही। ओ जदि वीडियो फेसबुक रे देखुचंती ताहिले पेज को निहाती फॉलो करि नेबे। जदि आपणक मोबाइल रा स्पीकर साउंड कमी जाइछि या फिर ताहा सुना जाउ नाही, सेथिपाई आज दीटी ट्रिक बतेबे जेउथिरे आपणक मोबाइल रा स्पीकर साउंड लाउड सुना जिवो, बूस्ट हे जिवो वॉल्यूम। सेथिपाई फर्स्ट सेटिंग ते हैला, आपण मोबाइल रो सेटिंग को ऑन करि नियंतु आ एठी तळको आसी जांतु सिस्टम सेटिंग को। सिस्टम सेटिंग ऊपर क्लिक करि सारला परे एठी लिखा है एक्सेसिबिलिटी, ताको सिलेक्ट करि नियंतु आ एठी ऊपर देखंतु हियरिंग। मो कहिवार अर्थ आपण मोबाइल रो एक्सेसिबिलिटी को सर्च करिके एक्सेसिबिलिटी ऊपर आसी जांतु आ एठी हियरिंग ऊपर सिलेक्ट करि नियंतु। देखंतु एठी आसी जाछि मोनो ऑडियो, ताको ऑन कर दियंतु। एबे आपे आपे ही आपणक स्पीकर लाउड हे जिवो। एबे आपण कोनोसी म्यूजिक प्ले करिके आपणक स्पीकर को चेक करि नियंतु ताहा वॉल्यूम इंक्रीज हेछि ना नाही। जदि एबे जाय वॉल्यूम इंक्रीज हे नाही मोबाइल रा स्पीकर रो, तेबे गोटे एप्लिकेशन डाउनलोड करबा को हबो। एप्लिकेशन टी आपण प्ले स्टोर रो डाउनलोड करि परिबे। एप्लिकेशन रो ना हैला साउंड बूस्टर इंक्रीज वॉल्यूम। एही एप्लिकेशन टी वीडियो रो डिस्क्रिप्शन रे मध्ये लिंक अछि, आपण सेठी भी डायरेक्ट डाउनलोड करि परिबे। एबे ओपन करि नबा एप्लिकेशन, टिके समय वेट करला परे ताको क्लोज करि नबा आ एठी गोटे पॉपअप विंडो आसी जाछि, ता ऊपर ओके करि नबा आ एठी सेटिंग ऊपर सिलेक्ट करिवा। 3 डॉट रे क्लिक करके सेटिंग को सिलेक्ट करि नबा आ तार ऊपर ऑप्शन ही क्लिक करिवा। देखंतु एठी 10% रो नै कि 100% तक आसी जाइछि। 10%, 20, 30, 40 एठी ऑलरेडी 60 रे एहा सिलेक्ट हे कि अछि। आपण ताको 60 रे रखंतु, न हेले मैक्सिमम ताको 70 करिवे, एहा को 100 करिवेनी। एबे एको बैक करि नबा। होय तो आपण को गोटे एडवर्टाइज देखिबा को मिलि पारे। बैक करि सारला परे एही इंटरफेस टे सामना रे आसी जिवो। जदि आमे एहा को पूरा बुलाऊ सेहा 60% रे आसिके स्टॉप होउची। एठी आमे सेटिंग करिके 60% करिथिले, सेतिपई एहा 60% रे ही सेट होउची। जदि आमे एहा को 70 रे सेट करिथांते, तेबे एहा 70 रे ही सेट हेतांते। एबे एमे एहा को 30 रे ही सिलेक्ट करके रखि देबे। मने रखंतु एहा को आपण 30% रे ही सेट करंतु आउ आपणका स्पीकर को थरे कोनोसे म्यूजिक चले कि चेक करि नियंतु स्पीकर केते सुना जाउची। ता परे जदि आपणको कंफर्टेबल न लागे, सुना न जाए, तेबे ताहेले आपण एहाको बढ़ाई पारंती। तो मैक्सिमम एहाको 45% रे रखि देबे। ता परे पुणी आपण चेक करि पारिबे आपणका स्पीकर केते सुना जाउची, वॉल्यूम टा केते इंक्रीज हेछि। तो एहा थिला दीटी सेटिंग जोथिरे आपणका स्पीकर रा साउंड ऑटोमेटिक बूस्ट हे जिवो। आशा करछि वीडियोटी आपणका पई हेल्पफुल हेतिबो। वीडियो को लाइक करिवे एवं चैनल को सब्सक्राइब निहाती करिवे। नमस्कार, जय जगन्नाथ।